نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم. معزز خواتین و حضرات, اللہ جل مجدہ کا شکر بجا لانے کے بعد آج کے جمعۃ المبارک کے بیان کے لیے نہایت مختصر سے وقت کے لیے جو ایک موضوع میں نے منتخب کیا ہے اور جس کا بڑے اختصار سے ذکر کرنا چاہتا ہوں, وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 152 اور آیت نمبر 153 دو آیتوں پر مشتمل ہے. اس میں پانچ چیزوں کا ذکر ہے. اللہ تعالی کے حضور ذکر کا, بولیے ذکر, دوسرا شکر, تیسرا صبر, چوتھا صلات, پانچواں معیت. کیا معیت؟ یہ خلاصہ ہے ان دو آیات کریمہ کے مضمون کا. اب اس خلاصے سے جو چیز میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, ایک ہی نقطہ ہے اور جس کو ذہن نشین کرنے کی ضرورت ہے, وہ یہ کہ اللہ تعالی کے حضور بندہ مدد طلب کرتا ہے اللہ کی بارگاہ سے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, باری تعالی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. بندہ اللہ تعالی کے حضور مدد کا خواستگار ہوتا ہے. وہ مدد کس کس شکل میں مانگی جائے اس کو استعانت کہتے ہیں. مدد مانگنے کو استعانت کہتے ہیں. یہاں استعانت کے پانچ طریقوں کا ذکر ہے. ایسے نہیں بھائی یہ استعانت کے پانچ طریقے بیان کر دیے جاتے ہیں. قرآن مجید کی جو کتاب ہے وہ کوئی کسی کورس کی کوئی کتاب تو نہیں ہے, یا کوئی کوڈ اس طرح کا نہیں ہے کہ اس میں اقسام بیان کر کے ایک کیٹیگوریکل طریقے سے کسی چیزوں کو مینشن یا اسپیسیفائی کیا گیا ہو. اللہ رب العزت ہدایت کے طور پہ بیان فرماتے ہیں, آپ نے ان کو ایک نظم کے ساتھ مضمون کے طور پہ اخذ کرنا ہوتا ہے. اب جو اخذ کرنے والا اخذ کرے, ان دو آیتوں میں استعانت کے پانچ طریقے ماخوذ ہوتے ہیں, اخذ ہو سکتے ہیں. ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ. ارشاد فرمایا فذکرونی, کئی مقام پر اس آیت میں فرمایا فذکرونی اذکر, تم مجھے یاد کرو, میرا ذکر کرو, میں تمہارا ذکر کروں. اللہ سے مدد طلب کرنے کا ایک تو ہے استعانت بالقول. کیا؟ زبان سے مدد طلب کرنا کہ اللہ میری مدد فرما, میں پریشان ہوں میری پریشانی دور فرما, میں مشکل میں ہوں میری مشکل حل فرما. زبان سے مدد طلب کرنا. ایک ہے استعانت بالعمل. زبان سے یہ نہ کہے مگر عمل ایسا کرے
कि उस अमल की जुबान में बंदा अल्लाह से अज खुद मदद का तलबगार हो जाए, मुंह की जुबान से नहीं अमल की जुबान से मदद तलब कर ले और वो अमल को देखकर, अमल की इल्तिजा को देखकर अल्लाह मदद फरमा दे। ये समझ गए ना बाबा, ये दर्जा उससे बुलंद है। अब वो बात मैं पांच किस्में आगे बयान करने वाला हूं, मगर उन पांच किस्मों को समझाने के लिए ये थोड़ी सी और बैकग्राउंड बता दी कि हम लोग तो वाकिफ हैं अल्लाह से मदद तलब करने के सिर्फ उसी माना से और उसी किस्म से कि जैसे बंदा अल्लाह से मदद मांगता अपनी जुबान से मांगता। ये आम मोमिनों का, मुसलमानों का हाल है, दर्जा है। मगर इससे बुलंद ये है कि आदमी जुबान से कुछ अर्ज करने की बजाय अमल की जुबान से अर्ज करे तो ये इस्तेआनत बिल अमल हो जाएगी। क्या कोई ऐसा नेक अमल करे कि उस अमल, वो अमल खुद जरिया इस्तेआनत बन जाए या जरिया एआनत बन जाए, मदद मांगने का भी जरिया बन जाए, मदद करने का, अल्लाह की मदद देने का भी जरिया। इस्तेआनत बिल अमल हो गई। इससे भी एक ऊंचा दर्जा है, वो है इस्तेआनत बिल हाल। मुमकिन है ये जो तकसीम आपको बता रहा हूं ये कोई ऐसी नहीं कि आप कोई किताब दे उठाएं और किसी किताब में ये तकसीम लिखी हुई हो, शायद आपको ये तकसीम किसी किताब में लिखी हुई न मिले, मगर ये सब चीजों का निचोड़ होती। बाज चीजें सच लिखी हुई नहीं मिलती मगर वो हर शय का निचोड़ होती है। ये निचोड़ है, ये निचोड़। तमाम अकसाम और तमाम बहसें और इस्तेमाल की जो ये उनका खुलासा है निचोड़ मगज। तीसरी किस्म इससे बुलंद है और वो है इस्तेआनत बिल हाल। अमल क्या होता है? अमल आदमी एक वक्त पे करता है, दूसरे वक्त पे नहीं कर रहा। इस वक्त आप मुझे सुन रहे हैं, मैं आपको बयान कर रहा हूं, तो ये एक अमल कर रहे हैं। उसके बाद हम इस अमल को बदल देंगे, फिर नमाज का वक्त हो जाएगा, खुतबे के बाद हम नमाज पढ़ेंगे तो अमल नमाज का शुरू हो जाएगा, फिर नमाज नवाफिल से फारिग होंगे घर चले जाएंगे तो ये अमल जाहिर में खत्म हो जाएगा, फिर कोई और अमल करेंगे। तो अमल जमानी शय होती है, एक वक्त में होता है, एक वक्त में नहीं होता। तो जिस वक्त आप वो अमल करते हैं तो वो अमल जरिया मदद इलाही बन जाए, अल्लाह की मदद का जरिया बन जाए। तो आपने अमल की जुबान से मदद मांग ली। अब आगे चलते हैं, तीसरी किस्म है इस्तेआनत बिल हाल। हाल वो अमल के औकात के साथ मुताल्लिक नहीं है। बंदा ऐसे हाल को पहुंच जाता है अल्लाह की बंदगी में, अल्लाह की ताअत में, नियाजमंदी में, उसके हुजूर ऐसे हाल को पहुंच जाता है कि वो उसका जो हाल है हर वक्त अल्लाह के साथ, वो खुद जुबान बन जाता है मदद तलब करने की और अल्लाह उसके हाल की वजह से उसकी मदद करता रहता है, उसके हाल की वजह से उसकी मदद करता रहता है। आप समझ गए? यानी उसका हाल देखकर उसको प्यार आ जाता है, उसका हाल देखकर उसका वो मदद करना चाहता है और मदद कर देता है। ये एक ऊंचा दर्जा है कि इसमें बंदे ने ना जुबान से मांगा ना अमल की जुबान से मांगा, यानी मांगने की तरफ ही नहीं गया, हाल उसके साथ ऐसा कर लिया कि वो खुद देने पर आ गया, वो खुद। तो तीन किस्में बन गई ना। अब ये जो मैंने ये तीन शक्लें हैं समझे इस्तेआनत की, अब जो मैंने पांच किस्में बयान की इनको अगर समझें तो ये इन्हीं तीनों शक्लों में तकसीम हो जाती है। पिछली दो शक्लों में दरअसल इस्तेआनत बिल कौल का जिक्र यहां नहीं, वो इस्तेआनत बिल कौल तो वैसे होती रहती है, आदमी मदद अल्लाह से मांगता ही रहता है, बारी ताला मेरी मदद कर, मेरी मदद कर, मेरी मदद कर। ये दो बयान की इस्तेआनत बिल अमल और इस्तेआनत बिल हाल, ये दो शक्लें इन पांच किस्मों में हैं। फरमाया
फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र किया करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। यानी तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद करूंगा। तो यहां से इस्तियानत बिलअमल हो गया, इसको मैं पहली किस्म कहूंगा इस्तियानत बिज़िक्र। इस्तियानत बिलअमल में जिक्र से, जिक्र की जुबान से अल्लाह से इस्तियानत करना। अब आप उससे यह नहीं कह रहे कि मेरे मौला मेरी मदद कर, ये नहीं कह रहे, बल्कि आप क्या कह रहे हैं जुबान से, कहते हैं या अल्लाह अल्लाह रहीम। बस अल्लाह को याद कर रहे हैं, उसको पुकार रहे हैं। मैंने ये दौरान इतिकाफ एक दर्श में एक दिन ये बात बताई थी, दर्श में ये बात वो तो बताई थी मैंने अस्माए सिफाती के हवाले से कि अल्लाह के जो सिफाती नाम है, जिस सिफत के नाम को बार बार पुकारो मांगने सवाल करने के बगैर, वो सिफत अता बन के बंदों के खैरात हो जाती है, अता बनकर बंदे को खैरात हो जाती है। करते रहे नाम जपो, वो कहता है नाम जपो मेरा नाम, फज़कुरूनी मेरा, ये तो है मेरा मेरी याद करो। और एक जगह है वज़कुरिस्म रब्बिक, वज़कुरिस्म रब्बिक अपने रब का नाम जपा करो, ये मेरा तर्जमा है। वैसे आप बाकी मुतर्जमीन देखेंगे तो शायद जपा करो का तर्जमा किसी ने इस्तेमाल नहीं किया होगा। वज़कुरिस्म रब्बिक अपने रब का नाम जपा कर, अपने रब के नाम की तस्बीह किया कर। क्या तो ये है कि उसके नाम की तस्बीह उसको याद किए जा रहा है। मैंने मिसाल दी थी कि एक फकीर है किसी अमीर के सखी के दरवाजे पर मांग रहा है, मैं भूखा हूं, बच्चे भूखे हैं, सखिया कुछ दे जा, कुछ दे दे, खाने का नहीं, बच्चे भूखे हैं, बीमार हैं, इलाज का नहीं, दे दे, मांग रहा है। सखी आदमी है, गुजरता है, सखी का काम देना है, वो उसको उसका हाल सुनता है, दे देता है। दूसरा आदमी है, वो मांगता नहीं, वो सिर्फ गुजरता है, सुनता है, वो बयान करता है, बड़ा सखी, वाह सखी वाह, करीम सखी है, गरीब परवर है। बस वो ऐसे उसकी तौसीफ के सिफात के नाम जपता है। वो सखी मांगने वाले से ज्यादा समझ जाता है। वो कहता है फर्क यह है कि वो मांग रहा था उसका जरा खुलासा तरीका था, ये मांगता भी नहीं, शर्म और हया भी कर रहा है और अपनी इल्तिजा भी मेरे सामने रख रहा है, तो इसके मांगने में अदब ज्यादा है, इसके मांगने में है कि नहीं अदब ज्यादा है। तो मांगत भी है और मुअद्दब भी है, वाह मांगता भी है, और वरना मंगते बादब नहीं होते, मंगतों को क्या लगे अदब से, उनका क्या वास्ता अदब से, उनको तो मांगने से है मेरा काम हो जाए, बल्कि वो तो बेअदबी तक ही चले जाते हैं मांगते मांगते। और जो मंगता हो के अदब में रहे तो फिर सखी का दिल और करीम का दिल ज्यादा राजी होता है। ये उससे भी ऊंची बात है, इसमें उसका सिफाती नाम खास सिफत जरूरत के साथ उसके सिफाती नाम को जोड़ना नहीं है, कता ताल्लुक उसके उसकी याद करता रहता है, हर वक्त उसकी तस्बीह करता है, अल्लाह अल्लाह करता है, उसको याद करता है। तो फरमाया जो मुझे हर वक्त इस तरह याद करता है, अज़कुरकुम मैं उसको याद करता हूं। तो ये कैसे मुमकिन है कि बंदा अल्लाह को याद करे, अल्लाह बंदे को याद करे और उसकी हाजत नजरअंदाज हो जाए, फिर उसने याद क्या किया बंदे को, लिहाजा तो वो मदद करता है। तो वो उसकी जो जिक्र है, अल्लाह का जिक्र करना हर वक्त जुबान से या दिल से, वो जिक्र जुबान इस्तेआनत बन जाता है, अल्लाह से मदद तलब करने का जरिया बन जाता है। और अल्लाह के लुत्फ व करम बेहिसाब हो जाते हैं उस पर, ये इस्तेआनत में जिक्र। इसका सिला क्या मिलता है कि अल्लाह उसका जिक्र करता है। चूंकि अब चार किस्में बाकी हैं और मैंने अभी इरादा कर लिया कि चार किस्में आज बयान नहीं करते क्योंकि वक्त ज्यादा लग जाएगा, इसी पहली को कंक्लूड कर रहा हूं, लिहाजा इसी को थोड़ा सा बयान करके खत्म करते हैं यहीं पर। तो बंदे ने अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह ने मदद कर दी,
तो इस्तियानत बे जिक्र हो गई, मगर उससे बढ़कर इस्तियानत तो फिर छोटी चीज रह गई। उसने तो उससे कहीं ज्यादा उसकी झोली में डाल दिया। वो ये कि मंगते को सखी दे देता है। कभी ऐसा भी सुना कि आपने महल में जाकर दरबारियों, वजीरों या घर वालों के पास उसके तस्करे भी करे बैठकर? कभी फकीरों के तस्करे कोई करता है महल में बैठकर? फकीर आया, उसने जिस तरीके से मांगा, अदब के तरीके से मांगा तो ज्यादा दे दिया, दे दिया झोली भरी, हाजत पूरी करी और चल पड़े। ये उसके मांगने से ज्यादा दे दिया। क्या वो कहता है कि तू जमीन पर तूने मेरा जिक्र किया तो ये जिक्र तेरा इस्तियानत बन गई, मदद भी कर दी, मगर उससे ज्यादा यूं दिया कि तूने फर्श पे मेरा जिक्र किया, कभी तेरा आना हो ऊपर तो देख मैं अर्श पे तेरा जिक्र किस तरह करता हूं। तू जमीन पर मुझे याद करता है, मैं आसमान पे तुझे याद करता हूं। तू इंसानों में बैठकर मुझे याद करता है, मैं फरिश्तों में बैठकर तुझे याद करता हूं। और फिर तेरा मुझको याद करना तेरा अंदाज है याद का, और सोच के मेरा तुझको याद करना मेरा अंदाज है याद का। मैं सारे फरिश्तों को जमा कर लेता हूं, अंबिया की अरवा को जमा कर लेता हूं, मालाए आला की नूरानी मखलूक को जमा कर लेता हूं, और वो सारों का जिस तरह तू मजमा इज्तिमा एक दायरा एक हलका बना लेता है और खुद भी मेरा जिक्र करता है औरों को भी कहता है अल्लाह का जिक्र करो, उन्हें एंगेज कर लेता है। अब तेरे एक एक जिक्र के कलिमा के बदले मैं तो वो रब हूं, मैं तो वो रब हूं कि मन जा बिल हसनते फलहु अशरु अम्सालिहा, कि जो शख्स एक नेकी लेकर मेरी बारगाह में आए मैं उस जैसे 10 अजर बदले में उसको देता हूं। अब जिस लफ्ज पे मेरा जोर है, एम्फेसाइज कर रहा हूं, तलबा भी हैं, वो लफ्ज है अम्सालिहा, कि उसी जैसे 10 देता हूं अजर। खाली अजर नहीं फरमाया, क्या ना उस अमल जैसे 10 अजर देता हूं। तो जिक्र करने पर खाली अजर देना होता तो सवाब देता, जब सवाब दे दिया जिक्र करने पर तो ये तो खाली अजर हो गया। उसका वादा है अम्सालेहा, उस जैसे 10 गुना देता हूं। तो उस जैसा 10 गुना कैसे बनता है? बंदे ने कहा जमीन पर अल्लाह, उसका वादा है उसी जैसे 10 दूंगा। तो कैसे देता है? अज़कुरकुम, तू मेरा नाम ले मैं तेरा नाम लूंगा। तो बंदे ने एक बार कहा अल्लाह, उसने 10 बार अर्श से कहा जी मेरे बंदे, उसने उसका नाम जपा, वो इसका नाम जप रहा है। वो बंदा मोहताज होकर जप रहा है, वो महबूब करम नवाजी करते हुए जप रहा है। तो 10 मरतबा एक के बदले उसने जिक्र किया, नाम लिया बंदे का, नाम लिया 10 मरतबा। और फिर कई बार नाम लिया, और अगर उसने 100 बार लिया तो उसने 1000 बार लिया। जिसने 100 की तस्बीह की, आपको तस्बीह से घबराते हैं, आज आपको सौदे की समझ आ गई कि सौदा कितना बड़ा है। आपने अल्लाह के नाम की 100 की तस्बीह की, उसने 1000 की तस्बीह की, सोचे मिलता कितना है। और जो बात समझाना चाहता हूं लतीफ जौक की बात, वो ये कि मांगना फिर अगर किसी का ताल्लुक उससे बन जाए तो उसे मांगना फिर याद रहता है। हाय, वो अपनी हाजत मंदी मांगत वो कोई याद रहता है मांगना? बोलिए ना, जिसको अपने याद के बदले 10 गुना याद मिले महबूब हकीकी की, वो कहेगा मेरी मर्ज दूर हो या ना हो, हाय तेरा याद करना काफी है, मेरी मुश्किल हल हो या ना हो महबूब तेरा याद करना का, तू जी मेरे बंदे, जी मेरे बंदे, तेरे इस कहने पे मैं 1000 बार मर जाऊं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम जब शिफायाब हो गए थे हजरत, तो 18 साल और बाज़ किताबों में आता है रिवायतों में 34-36 साल की बीमारी के बाद, तो किसी ने उनसे पूछा आप शिफायाब हो गए, बड़ी लंबी बीमारी भी गुजारी, बड़ी तकलीफ थी आपको, बड़ी तकलीफ थी नाकाबिले बर्दाश्त, कैसा देखा हाल अपना, वो तकलीफ के दिन कैसे थे और अब शिफायाबी के दिन
कैसे हैं। तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया सेहत अल्लाह की नेमत है और उसकी नेमत पे मैं शुक्र अदा करता हूं। क्या शुक्र अदा करता हूं, मगर मेरा हाल पूछा है तो हाल की बात यह है जो मजा तकलीफ के दिनों में आता था वो सेहतमंदी में नहीं आता। उन्होंने पूछा वो क्या मजा है जो तकलीफ की बीमारी में आता था या नहीं आता। उसने कहा दो बार तकलीफ की शिद्दत होती थी सुबह और रात को और दर्दों की टीसें उठती थी और नाकाबिले बर्दाश्त शिद्दत हो जाती थी। तो दोनों बार जब तकलीफ इंतहा पे जाती तो दोनों बार मेरा मौला खुद मुझसे पूछता था अय्यूब अब क्या हाल है, तकलीफ बढ़ गई है तकलीफ, अय्यूब क्या हाल है। फरमाते हैं वो एक बार जब पूछता तो उसकी आवाज की हलावत यूं घुल जाती थी कि उसी कैफ में दिन गुजर जाता था सारा। फिर जब रात को दोबारा तकलीफ बढ़ती तो फिर वो पूछता अब क्या हाल है, उस पूछने के तसव्वुर में रात गुजर जाती थी। जब से शिफा याब हो गया हूं वो पूछना खत्म हो गया है, जब से शिफा याब हो गया हूं वो पूछना खत्म हो गया है। किताब की बात को रिवायत की बात तो यहां तक खत्म हुई, रिवायत की बात तो यहां तक, मगर मेरा कभी सोच और विज्ञान कहता है कि क्या वो तकलीफ की शिद्दत वाकईतन दिन में 24 घंटे में दो बार होती थी या उसका एहसास दो बार होता था। कहीं ऐसा तो नहीं था कि एक बार पूछने पर अय्यूब क्या हाल है वो जो नशा और कैफियत तारी होती थी वही 12 घंटे चलती रहती हो, तकलीफ की शिद्दत एक ही रहती हो मगर 12 घंटे तक वो एहसास न होने देती हो। ये एक डोज हो गई ना, एक डोज हो गई, उस डोज का असर 12 घंटे चल गया और फिर दोबारा उसका एहसास इस तरफ जिस्म की तरफ मुंतकिल हुआ, फिर शिद्दत की तकलीफ का एहसास हुआ तो उसने फिर पूछ दिया अय्यूब क्या हाल है, तो अगले 12 घंटे रात के उसी में गुजर गए। ये तो नहीं कि एहसास ही जायल हो जाता उस मजे में। तो अगर वो जवाब में बंदे को बुलाने लग जाए तो बंदे को अपनी हाजतें तो बोलिए बोल जाती हैं, बशर्ते के हो बंदा, बशर्ते के बंदा हो जाए। क्या बंदा हो जाए तो फिर वो उसे कुछ याद नहीं रहता, फिर इससे बढ़ के क्या है कि फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। बात को खत्म कर रहा हूं, इसी वजह से अल्लाह के जो बंदे औलिया अल्लाह उसके ज़ाकिरीन इबादत गुजार मुत्तकी अल्लाह वाले सालेह वो जो सारी जिंदगी उसको याद करते रहते हैं, किसी ने 24 साल जंगलों में उसको याद में गुजार दिए बाकी सारी जिंदगी याद करते रहे मगर 24 साल तो ऐसे गुजारे कि जंगलों के पत्ते खाए और उसी की याद ही की, किसी ने इस तरह याद किया सीदना गौसुल आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी के इशा के वजू से फजर अदा की और 40 साल इसमें गुजार दिए, किसी ने किसी तरह, तो जिन्होंने पूरी जिंदगियां गुजार दी उसको याद करते करते और किस किस रंग और किस किस ढंग में उसको याद किया। तो अब ये तो इनका अमल था, अब उसने तो 10 गुना एक एक पर बढ़ा के अजर देना है। और ये भी याद रख लो ये दारुल अमल है जिसमें हम जिंदा है, ये दारुल हमारे मरने के बाद हमारा दारुल जजा शुरू होगा। एक जजा तो यही है जो साथ ही साथ मिलती है, जो साथ ही साथ मिलती है, वलल आखिरत खैरुल लक मिनल उला, मगर आखिरत की जजा इस जजा से आला है। तो एक जजा जो फौत हो जाने के बाद शुरू होगी वो जिंदगी की जजाओं से करोड़ गुना बेहतर है। तो उन्होंने जब ये लोग वफात पा जाते हैं तो वो कहती है कि दारुल अमल में तुमने मुझे याद करने का हक अदा किया, अब तुम कब्र में लेट गए हो, अब कयामत तक मैं तुम्हें याद करता रहूंगा, मैं तुम्हें याद करता रहूंगा। एक तो खुद जी मेरे बंदे खुद याद किया और एक याद किया कि तुमने मेरे जिक्र की धूम मचाई दुनिया में, तुमने मेरे जिक्र की दुनिया में उम्र भर धूम मचाई,
अब कयामत तक लोगों की जुबान पर मैं तुम्हारे नाम की धूम मचा जाऊंगा, तुम्हारे नाम की धूम मचा दूंगा। तो अब देखते हैं कि जो उसको याद करते करते चले गए, आज सदियां गुजर गई, लोग उन्हें गौसुल आजम, गौस या दस्तगीर कहते हैं, कोई दाता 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 कह रहा है, कोई फरीद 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 कह रहा है। ये दाता और फरीद और गौस के जो नारे लग रहे हैं, ये आपके और मेरे नहीं हैं। वो सारी जिंदगी अल्लाह अल्लाह के नारे लगाते रहे, वो क्यामत तक इनके नारे अपनी मखलूक से लगवा रहा है। फज़कुरूनी अज़कुरकुम का सिला अता कर, वो उसके नाम जपते रहे, वो इनके नाम जपा रहा है, खुद भी लिए हैं और अपनी मखलूक के मुंह से भी ले रहा है। ये उसका सिला है, अजर है। अगर कोई बंदगी का हक अदा करे तो उसके यहां सिला की कमी नहीं, और वो सिले हैं जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला हमें शऊर बंदगी अता कर दे, बंदगी का शऊर दे, और अल्लाह के हुजूर बंदगी का हक अदा करने की तौफीक दे। ये मुख्तसर सी आज बात हो गई इस्तियानत बिज़िक्र पर, अल्लाह का जिक्र करने से कैसी मदद होती। बस इंशाअल्लाह अगला जुमा अगर नसीब हुआ, अल्लाह को मंजूर हुआ, तो फिर इस्तियानत बिशुक्र से शुरू करेंगे बाद। वमा अलैना इल्ला बलाग।